अरे दोस्तों देखिए, ये सीध का पत्ता है। इसका पेड़ थोड़ा सा कांटेदार रहता है। ये सीध का पत्ता सर्दी खांसी के लिए काम आता है। मेरी बेटी का तबीयत ख़राब है ना, उसको फीवर है, कोल्ड है, कफ है, तो ये मैंने ताई में चढ़ा के रखा है गरम के लिए। इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लेते हैं ताकि इसका कड़ापन हल्का निकल जाए। ये बहुत असरदार है। दवा के साथ साथ इसको देने से बच्चा जल्दी ठीक हो जाता है। मेरी बेटी का तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहता है, मतलब जल्दी जल्दी उसको सर्दी खांसी पड़ते ही रहता है, तो मैं उसको यही देती हूँ जल्दी, ताकि वो जल्दी ठीक हो जाए। आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा। ये हो गया। अब घी, देसी गाय का घी गरम करेंगे। रुको तो, ये मैं इसका रस निकालती हूँ। मैंने अच्छे से हाथ धो लिया है। अब मैं इसका रस निकालती हूँ। दीदी को दवा पिलाएंगे बाबू, ध्यान रखिए कि आप अच्छे से हाथ साफ कर ले। दिखाएंगे, रुको। ये थोड़ा सा कड़वा लगता है, हर किसी के पीने के बस में नहीं होता है, लेकिन मेरी बेटी को आदत हो गया है तो वो पी जाती है। क्या करेंगे, हमेशा तबीयत खराब होते रहता है ना। रुको ना बेटा, दिखा रहे। इसका मैंने अच्छे से रस निकाल लिया है, देख सकते हैं। मैंने इसका अच्छे से रस निकाल लिया है। इसको अब फेंक देंगे। देख लीजिए, ये पूरा अच्छे से रस इसके साथ इसको अच्छे से मिला के घी के साथ मिक्स करके इसको हल्का मतलब हल्का गर्म ही इसको पिला देते हैं। अब मैं जा रही हूँ पिलाने के। देखिएगा मेरी बेटी कैसे चिल्लाएगी। पेट गंदा करके रखी है प्रियांशी। लो बेटा, पी लो दवा। टीवी देख रही है, टीवी भूत वाला। डर नहीं लगता है ना बेटा तुमको? नहीं, भूत वाला नहीं। हाय कर दो, फ्रेंड्स को हाय कर दो। लो दवा पी के दिखा दो तो बेटा। देखे, पी गई। कड़वा लगा, कड़वा लगा, कड़वा लगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है। इसको पिलाने से बच्चा का तबीयत, सर्दी और खांसी बहुत जल्दी आराम मिलता है। जितना दवा असर काम नहीं करता उतना ये काम करता है। इसीलिए आप भी इसको एक बार आजमा के देखिएगा। थैंक यू।